कोई भी दिक्कत अभी तक नहीं आया। तो चलिए, आपका अगर ज़रूरत है तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो मैं पहले से ही यहाँ पे हीट सिंक पर एक सेपरेटर लगा के सारा ट्रांजिस्टर पर और छेद भी कर लिया मैंने। तो इसको हम अभी यहाँ पे प्लेस करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको लगा लेते हैं, उसके बाद इसका जो सारा कनेक्शन है वो करेंगे। तो यहाँ पे सही तरीके से चल रहा है, देख सकते हो। पावर